Hello students, welcome to Sri Ji Public School online classes and in 11th business studies. Today we are going to start our second chapter, that is Forms of Business Organizations. And the first, very first topic is sole proprietorship business and its features. So we shall discuss the features as well as meaning of sole proprietorship business. Sole proprietor or sole trader, we can say a business which is run by a sole trader. Sole means alone, only single person is there in the business. That type of business is known as a sole proprietorship business. Business which is run, managed by only a single individual is known as a sole proprietorship business. So a business owned, managed, controlled by a single person is known as sole proprietorship business. तो ये meaning हो गया, एक ही आदमी के द्वारा जो business run किया जाता है, control किया जाता है, manage किया जाता है, profit loss वगैरह जो suffer किए जाते हैं, profit enjoy किए जाते हैं, losses suffer की जाती हैं, वो single person ही उनको suffer करता है या enjoy करता है profits को. तो उस type के business को हम sole proprietorship business. Main feature क्या है? Single person है वहाँ पे. अब फीचर्स वन बाय वन वी शैल डिस्कस. द फर्स्ट फीचर ऑफ सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस इज सिंगल ओनरशिप. अभी डिस्कस किया था, देयर इज ओनली ए सिंगल पर्सन इन द बिजनेस. ऑल कैपिटल इज इन्वेस्टेड बाय दैट सिंगल पर्सन. ही मैनेज द बिजनेस अलोन. सो देयर इज ओनली वन पर्सन इन द सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस. कैपिटल इज इन्वेस्टेड बाय दैट सिंगल पर्सन एंड ही अलोन रन द बिजनेस, मैनेज द बिजनेस. तो यही है, एक ही पर्सन है उसमें जो भी कैप लगाता है, अकेला ही लगाता है, अकेला ही बिजनेस को रन करता है, जो भी कंट्रोल करता है वो अकेला ही करता है, मैनेज करता है. सेकंड पॉइंट ऑफ फीचर इज इजी फॉर्मेशन एंड क्लोजर. फॉर्मेशन एंड क्लोजर बोथ आर वेरी सिंपल इन केस ऑफ सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस. देयर इज नो हार्ड फॉर्मेलिटीज टू स्टार्ट द बिजनेस और टू क्लोज द बिजनेस. इट डिपेंड्स ऑन द विश ऑफ द ओनर whether to start or to close the business. There is no legal formalities. In case of some business, there are some registration or licensing is required, like medicine, like seeds, etc. But in mostly cases, no legal formalities are required. So, very simple formation and closure. So, there is no legal formalities to start and close the business. Registration is also not required. तो registration की जरूरत नहीं है mostly cases में. Only in some cases license is needed. तो कुछ एक cases में registration या license जरूरी है, like medicine seeds वगैरह में. बाकी बहुत simple formalities के through इसको form और close किया जा सकता है. Third feature, unlimited liability. Unlimited liability means there is no limit of paying liability. In case of losses, because only single person is there, there is no one to share the liability, so he alone has to suffer the liability, alone has to pay the liabilities. There is an unlimited liability. In case of losses, the personal assets of owner can also be used to pay off the liability of business. So there is unlimited, koi limit nahi hai liability pay karne ki. कितनी भी लाइबिलिटी उसको लॉसेस के केस में सफर करनी पड़ सकती है. ये नहीं है कि जितने पैसे इन्वेस्ट किए हैं उतनी ही उसकी लाइबिलिटी बनेगी. उसकी पर्सनल असेट्स वगैरह भी बेच के बिजनेस की लाइबिलिटी पे की जा सकती है, पर्सनल असेट्स की यूज की जा सकती है. तो अनलिमिटेड लाइबिलिटी है, कोई लिमिट नहीं है लाइबिलिटी पे करने की. लाइबिलिटी ऑफ सोल ट्रेडर इज अनलिमिटेड. इन केस ऑफ लॉसेज हिज पर्सनल असेट्स कैन ऑल्सो बी यूज टू पे ऑफ द लाइबिलिटीज. नेक्स्ट, नो सेपरेट एंटिटी. सोल ट्रेडर and business have same entity. There is no separate legal entity. Owner को और business को same माना जाता है, अलग अलग entity नहीं है. Business law makes no difference between owner and business. तो कानून की नजरों में owner में और business में कोई difference नहीं है. Owner will be responsible for dealings of business and business will also be responsible for dealings of owner. So there is no separation between owner and business. No separate legal entity is there. Same है दोनों, कोई अलग अलग entity नहीं है. Next feature is individual risk bearer. All risk is borne by the owner only. There is no one to share the risk. All profits are enjoyed by the owner only. All losses are to be suffered by the owner only. So there is no one to share the risk. All risk is
born or suffered by individual owner, we can say. In sole proprietorship business, more risk is borne by the owner only. There is no one to share the risk. कोई भी नहीं है risk को share करने वाला. अकेले को ही सारा risk सहन करना पड़ता है. जो भी profit losses वगैरह हैं, अकेले को ही मिलते हैं. So, profits and losses are borne by the owner only. Losses borne करने पड़ते हैं. Profit को कह सकते हैं कि profit enjoy किए जाते हैं उसके through. So, profits are enjoyed by the owner and losses are also borne by the owner only. So, there is no one to share the risk. He alone has to borne the risk. Next, small size. Generally, sole proprietor invest capital from his own sources and the capacity of a single person is very limited. पैसा इन्वेस्ट करने की एक अकेले के आदमी की कैपेसिटी बहुत कम होती है. वो अपनी सेविंग्स लगा लेगा, थोड़ा बहुत उधार वगैरह मांग लेगा यार दोस्तों से, रिश्तेदारों से, थोड़ा बहुत अपनी प्रॉपर्टी वगैरह कुछ होगी तो बैंक वैंक से. तो वो और अपना नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे जाना चाहे, बिजनेस को एक्सपेंड करना चाहे, तो वो चीज बहुत डिफिकल्ट है. सो यहाँ पे जो बिजनेस का साइज है वो स्मॉल ही रहता है. लार्ज स्केल पे जनरली वो नहीं कर पाता. एक्सेप्शनल केस बहुत है, बट जनरली बात हो रही है. जनरली जो सोल प्रोप्राइटरशिप है वो स्मॉल स्केल पे, छोटी मोटी दुकान टाइप में ही बिजनेस करता है. लार्ज स्केल पे वो नहीं कर पाता ड्यू टू लैक ऑफ कैपिटल. सो सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस इज रन ऑन ए स्मॉल स्केल, छोटे स्केल पे रन किया जाता है. द ओनर अरेंजेज कैपिटल फ्रॉम हिज ऑन सोर्सेज, अपने सोर्सेज से कैपिटल अरेंज करता है. हिज कैपेसिटी टू अरेंज कैपिटल इज लिमिटेड. वो अकेला आदमी है, उसकी कैपेसिटी जो है वो लिमिटेड होती है, कमी होती है. सो बिजनेस कैन नॉट बी रन ऑन लार्ज स्केल. तो ड्यू टू लैक ऑफ कैपिटल ही इज अनेबल टू रन बिजनेस ऑन लार्ज स्केल. एंड द लास्ट फीचर वी शैल डिस्कस इज लैक ऑफ बिजनेस कंटिन्यूटी. वी नो दैट देयर इज ओनली वन पर्सन एंड इन केस ऑफ डेथ, इन केस ऑफ इंसॉल्वेंसी, इन केस ऑफ अलाइनमेंट, अनबन कोई हो जाए, इनकैपेसिटी, इनकेपेबल हो जाए लाइक, तो इन ऑल द केसेस देयर इज हार्ड टू रन द बिजनेस. अकेला आदमी है वो, अगर मर जाए, कोई इंसॉल्वेंसी हो जाए और कुछ दिक्कत आ जाए उसके साथ, तो जनरली बिजनेस बंद ही हो जाता है. उसके कंटिन्यू होने के चांस बहुत कम है. सो बिजनेस एंड ऑनर हैव सेम एंटिटी. सो डेथ, इंसॉल्वेंसी, इनकैपेसिटी, अलाइनमेंट ऑफ ऑनर अफेक्ट द लाइफ ऑफ बिजनेस. बिजनेस की लाइफ भी अफेक्ट होती है. बिजनेस में भी क्लोज ड्यू टू दीज रीजन. तो इन सभी कारणों से बिजनेस क्लोज हो सकता है, क्योंकि वहां पे एक ही पर्सन है. वही अगर मर जाए या और कोई दुर्घटना हो जाए उसके साथ किसी भी तरह की, तो बिजनेस जनरली बंद ही हो जाता है. तो कंटिन्यूटी ही यहाँ पे कमी है. बिजनेस कंटिन्यू बहुत कम केसेज में रहता है. थैंक यू वेरी मच.